तो यार दोस्तों आप देख सकते हो, मैं नहीं अभी नहीं बारिश में छतरी लगा के आ रहा था और ये ट्रेन नहीं है, मतलब इसके नीचे जैसे क्रॉस कर रहा था ना मैं, तो भाई इतना तेज करंट मार रहा, कसम से इतना तेज करंट मार रहा, बहुत तेज भाई। अगर किसी को भी ये पता ना होगा कि बारिश में नहीं करंट मारती है, इसके नीचे छतरी लेके जाओगे तो तुम, तो भाई अगर जिसको भी नहीं पता ना जल्दी आके शेयर कर दो वीडियो को। भाई मैंने खुद आजमाया, मेरे खुद मारा 2 बार। मैंने सोचा पता ना कहाँ से करंट आ रहा, तो मैंने छतरी बंद की, ऊपर देखा तो इसी से ही करंट आ रहा भाई, बहुत तेज होती है। तो दोस्तों जल्दी जल्दी आके शेयर कर दो वीडियो को, ठीक है ना।